आपने डकार यानी बर्पिंग के बारे में तो सुना होगा और मैं श्योर हूँ कि लिया भी होगा। खाने के बाद अक्सर लेते हैं। पर क्या आप जानते हो कि घर भी डकार ले सकते हैं या उनको भी डकार दिलाई जा सकती है? ये जो एक्टिविटी है ये बेसिकली ट्रेंड हो रही है इंटरनेट पे। ये जर्मन एक शब्द है लुफेल, उससे डिराइव्ड है, जिसमें ये इस एक्टिविटी में डेली घर को 5 से 15 मिनट के लिए सारी खिड़की दरवाज़ों को खोल के रखा जाता है, ताकि घर की जो एयर जो ह्यूमिडिटी से भरी है, जो पॉल्यूशन से भरी हो सकती है, वो स्वैप हो जाए बाहर की फ्रेश एयर से। आपको भी ऐसा करके देखना चाहिए, अच्छा रहेगा।